एवरीवन, अभी ठंड का मौसम है और इस मौसम में सर्दी खांसी एक न एक बार तो हो ही जाता है। तो इसी के लिए मैं एक बहुत ही असरदार काढ़ा बनाने जा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर 1.5 गिलास पानी लिया, उसमें एक बड़ी दालचीनी का टुकड़ा और 3 लौंग, 6 काले मिर्च, 2 छोटी इलायची डालकर इसे बॉईल होने देंगे। इसका पानी आधा कर लेंगे। जब ये आधा हो जाए पानी तो हम गैस को ऑफ कर देंगे। थोड़ा सा गुड़ डाल देंगे टेस्ट के लिए, आप चाहे तो काला नमक भी यूज कर सकते हैं। फिर मैंने 2 गिलास में निकाल लिया। इसे आप 3 दिन पियेंगे ना, सुबह शाम सर्दी खांसी यूं ही छू मंतर हो जाएगा। ये बहुत ही असरदार काढ़ा है, आप लोग भी जरूर इसे ट्राई करना। कल फिर मिलेंगे नए आइडियाज़ के साथ।